हेलो हाँ भैया दुकान में पहुंच गए मैं अपनी तो। अरे नहीं यार मैं दोपहर के टाइम पे गया था ना तो मैं सीधा गया था क्या कहते हैं ये 2 बजे के लगभग दुकान बंद होगी तो मैं निकल गया था। यार मैंने संदीप की नहीं बोला संदीप दे के जा रहा हूँ मैं शाम को दे के जाऊँगा आपको टाइम नहीं लगेगा। 8 में जैसा भी दूंगा 9 बजे तक दे दूंगा यार बस। भाई वाला आपका तो कैमरे में दिक्कत आ गई आपको इसकी। क्लियरिटी नहीं दिख रहा वैसे चल रहा है ना यार भैया उस कंडीशन में ना कैमरा चेंज होगा उसी कंडीशन में। हाँ वो आपकी दुकान में बड़ा होगा। मेरे को मिला ही नहीं है वो मैंने उसके पैसे भरे नहीं था यार वो मिल नहीं रहा पता नहीं कहाँ कर दिया था। मैं कह तो रहा था घर पे पड़ा है मैंने घर पे देखा घर पे भी नहीं मिला। मैं देखता हूँ आपके कैमरे का तो मैं करवा दूंगा ताकि तुम्हें कोई दिक्कत नहीं है ठीक है। हाँ कोई नहीं यार जो भी होगा मैं करवा दूंगा आपको टाइम लगेगा ठीक है। चलो कोई नहीं मैं कल तक करवाता हूँ ठीक है। कोई जैसे सेट आएगा मैं निकाल दूँगा। हरकतें गौरव ऐसी हो गई है अरे यही केटी हो गया ना तो बहन के कहेगी मेरा देवा में से खेत बहन तो बंद करवा देगी मेरे को बताया नहीं था मेरे पैसे दे एप्पल करो जल्दी साढ़े का रैपटा मारूंगा एप्पल करो। अरे मैं कर लूंगा दे दो ना।